राजस्थान की लोक कथाओं में बहुत सी प्रेम कथाएं प्रचलित है, पर इन सब में ढोला मारू प्रेम गाथा विशेष लोकप्रिय रही है। इस गाथा की लोकप्रियता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि 8वीं सदी की इस घटना का नायक ढोला राजस्थान में आज भी एक प्रेमी नायक के रूप में स्मरण किया जाता है और प्रत्येक पति पत्नी की सुंदर जोड़ी को ढोला मारू की उपमा दी जाती है। यही नहीं, आज भी लोक गीतों में स्त्रियां अपने प्रियतम को ढोला के नाम से ही संबोधित करती है। ढोला शब्द पति शब्द का पर्यायवाची ही बन चुका है। राजस्थान की ग्रामीण स्त्रियां आज भी विभिन्न मौकों पर ढोला मारू के गीत बड़े चाव से गाती है। ढोला नरवर के राजा नल का पुत्र था, जिसे इतिहास में ढोला व सालकुमार के नाम से जाना जाता है। ढोला का विवाह बालपने में जांगलू देश बीकानेर के पुंगल नामक ठिकाने के स्वामी पनवार राजा पिंगल की पुत्री मारवनी के साथ हुआ था। उस वक्त ढोला 3 वर्ष का, मारवनी मात्र 1.5 वर्ष की थी। इसलिए शादी के बाद मारवनी को ढोला के साथ नरवर नहीं भेजा गया। बड़े होने पर ढोला की एक और शादी मालवानी के साथ हो गई। बचपन में हुई शादी के बारे को ढोला भी लगभग भूल चुका था। उधर जब मारवनी प्रौढ़ हुई तो माँ बाप ने उसे ले जाने के लिए ढोला को नरवर कई संदेश भेजे। ढोला की दूसरी रानी मालवानी को ढोला की पहली शादी का पता चल गया था। उसे ये भी पता चल गया था कि मारवनी जैसी बेहद खूबसूरत राजकुमारी कोई और नहीं, सो उसने डाह व ईर्ष्या के चलते राजा पिंगल द्वारा भेजा कोई भी संदेश ढोला तक पहुंचने ही नहीं दिया। वह संदेश वाहकों को ढोला तक पहुंचने से पहले ही मरवा डालती थी। उधर मारवनी के अंकुरित यौवन ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। एक दिन उसे स्वप्न में अपने प्रियतम ढोला के दर्शन हुए। उसके बाद तो वह ढोला के वियोग में जलती रही। उसे न खाने में रुचि रही, न किसी और कार्य में। उसकी हालत देख उसकी मां ने राजा पिंगल से ढोला को फिर से संदेश भेजने का आग्रह किया। इस बार राजा पिंगल ने सोचा, संदेश वाहक को तो मालवानी मरवा डालती है, इसलिए इस बार क्यों न किसी चतुर ढोली को नरवर भेजा जाए जो गाने के बहाने ढोला तक संदेश पहुंचा उसे मारवनी के साथ हुई उसकी शादी की याद दिला दे। जब ढोली नरवर के लिए रवाना हो रहा था तब मारवनी ने उसे अपने पास बुलाकर मारू राग में दोहे बनाकर दिए और समझाया कि कैसे ढोला के सम्मुख जाकर गाकर सुनाना है। ढोली गायक ने मारवनी को वचन दिया कि वह जीता रहा तो ढोला को जरूर लेकर आएगा और मर गया तो वही का होकर रह जाएगा। चतुर ढोली याचक बनकर किसी तरह नरवर में ढोला के महल तक पहुंचने में कामयाब हो गया और रात होते ही उसने ऊंची आवाज में गाना शुरू किया। उस रात बादल छा रहे थे, अंधेरी रात में बिजलियां चमक रही थी, झीनी झीनी पड़ती वर्षा की फुहारों के शांत वातावरण में ढोली ने मल्हार राग में गाना शुरू किया। ऐसे सुहाने मौसम में ढोली की मल्हार राग का मधुर संगीत ढोला के कानों में गूंजने लगा और ढोला फन उठाए नाग की भांति राग पर झूमने लगा। तब ढोली ने साफ शब्दों में गाया, ढोला नरवर से रियां धन पुंगल गठियां। गीत में पुंगल व मारवनी का नाम सुनते ही ढोला चौंका और उसे बालपने में हुई शादी की याद ताजा हो आई। ढोली ने तो मल्हार व मारू राग में मारवनी के रूप का वर्णन ऐसे किया जैसे पुस्तक खोलकर सामने कर दी हो। उसे सुनकर ढोला तड़फ उठा। दाढ़ी ढोली पूरी रात गाता रहा। सुबह ढोला ने उसे बुलाकर पूछा तो उसने पुंगल से लाया मारवनी का पूरा संदेशा सुनाते हुए बताया कि कैसे मारवनी उसके वियोग में जल रही है। आखिर ढोला ने मारवनी को लाने हेतु पुंगल जाने का निश्चय किया, पर मालवानी ने उसे रोक दिया। ढोला ने कई बहाने बनाए पर मालवानी उसे किसी तरह रोक देती। पर एक दिन ढोला एक बहुत तेज चलने वाले ऊंट पर सवार होकर मारवनी को लेने चल ही दिया और पुंगल पहुंच गया। मारवनी ढोला से मिलकर खुशी से झूम उठी। दोनों ने पुंगल में कई दिन बिताए और एक दिन ढोला ने मारूवनी को अपने साथ ऊंट पर बिठा नरवर जाने के लिए राजा पिंगल से विदा ली। कहते हैं रास्ते में रेगिस्तान में मारूवनी को सांप ने काट खाया, पर शिव पार्वती ने आकर मारूवनी को जीवन दान दे दिया। आगे बढ़ने पर ढोला उमर सुमरा के षड्यंत्र में फंस गया। उमर सुमरा ढोला को घात से मारकर मारूवनी को हासिल करना चाहता था, सो वह उसके रास्ते में जाजम बिछा महफिल जमा कर बैठ गया। ढोला जब उधर से गुजरा तो उमर ने उससे मनुहार की और ढोला को रोक लिया। ढोला ने मारूवनी को ऊंट पर बैठे रहने दिया और खुद उमर के साथ अमल की मनुहार लेने बैठ गया। दाढ़ी गा रहा था और ढोला उमर अफीम की मनुहार ले रहे थे। उमर सुमरा के षड्यंत्र का ज्ञान दाढ़ी ढोली की पत्नी को था, वह भी पुंगल की बेटी थी, सो उसने चुपके से इस षड्यंत्र के बारे में मारूवनी को बता दिया।
मारूवनी ने ऊंट के एड़ मारी, ऊंट भागने लगा तो उसे रोकने के लिए धोला दौड़ा। पास आते ही मारूवनी ने कहा, धोखा है, जल्दी ऊंट पर चढ़ो, और धोला उछलकर ऊंट पर चढ़ा गया। उमर सुमरा ने घोड़े पर बैठ पीछा किया, पर धोला का वह काला ऊंट उसके कहाँ हाथ लगने वाला था। धोला मारूवनी को लेकर नरवर पहुंच गया और उमर सुमरा हाथ मलता रह गया। नरवर पहुंचकर चतुर धोला सौतेहा डाह की नोक झोंक का समाधान भी करता है। मारूवनी व मालवाणी के साथ आनंद से रहने लगा। इसी धोला का पुत्र लक्ष्मण हुआ, लक्ष्मण का भानु और भानु का पुत्र परम प्रतापी बजरदामा हुआ, जिसने अपने वंश का खोया राज्य ग्वालियर पुनः जीतकर कछवा राज्य लक्ष्मी का उद्धार किया। आगे चलकर इसी वंश का एक राजकुमार दुल्हेराया राजस्थान आया, जिसने माछी, भांडारेज, खोह, झोटवाड़ा आदि के मीनों को मारकर अपना राज्य स्थापित किया। उसके बाद उसके पुत्र काकिलदेव ने मीनों को परास्त कर आमेर पर अपना राज्य स्थापित किया, जो देश की आजादी तक उसके वंशजों के पास रहा। यही नहीं, इसके वंशजों में स्व भैरव सिंह जी शेखावत इस देश के उपराष्ट्रपति बने व इसी वंश के श्री देवी सिंह शेखावत की धर्मपत्नी श्रीमती प्रतिभा पाटिल आज इस देश की महामहिम राष्ट्रपति है। धोला को रिझाने के लिए दाढ़ी ढोली द्वारा गाए कुछ दोहे। आखड़िया डंबर भई, नयन गमाया रोया, क्यून साजन परदेस में, रहया बिंडाना होए। आंखें लाल हो गई है, रो रो कर नयन गवा दिए है, साजन परदेस में क्यों पराया हो गया है। दुज्जन बयन न सांभरी, मना न विसारेह, कूंझा लाल बचाह ज्यूं, खेन खेन चीतारेह। बुरे लोगों की बातों में आकर उसको मारूवनी को मन से मत निकालो। कुरजा पक्षी के लाल बच्चों की तरह वह क्षण क्षण आपको याद करती है। आंसुओं से भीगा चीर निचोड़ते निचोड़ते उसकी हथेलियों में छाले पड़ गए हैं। जेठ हूँ साहिबा न आवियो, सावन पहली तीज, बीजठ तने झबूक रे, मूंद मृसी खीज। यदि आप सावन की तीज के पहले नहीं गए तो वो मुग्धा बिजली की चमक देखते ही खींचकर मर जाएगी। आपकी मारूवन के रूप का बखान नहीं हो सकता। पूर्व जन्म के बहुत पुण्य करने वालों को ही ऐसी स्त्री मिलती है। नमनी, खमनी, बहुगुनी, सुकोमराई सुकच, गोरी गंगा नीर ज्यूं मन गर्वी तनच। बहुत से गुणों वाली, क्षमशील, नम्र व कोमल है गंगा के पानी जैसी गौरी है उसका मन और तन श्रेष्ठ है। गति गयंद, जंग केठ ग्रभ, केहर जिमी कटी लंक, हीर दासन विप्रभाधर, मरवन भ्रकुटी मयंक। हाथी जैसी चाल, हीरो जैसे दांत, मूंग सरीखे होठ है। आपकी मारवनी की सिंहों जैसी कमर है, चंद्रमा जैसी भौएं है। आदिता हूँ उजलो मारुनी मुख व्रण, झीना कपड़ा पैरणा, ज्यों झांकी सोब्रन। मारवनी का मुंह सूर्य से भी उजला है, झीने कपटों में से शरीर यूं चमकता है मानो स्वर्ण झांक रहा हो।